Hi, good morning, students. Now we are present here for the explanation of the questions answers of the poem The Voice of the Rain, composed by Walt Whitman. Question number 1. There are two voices in the poem. Who do they belong to? इस पोएम में दो आवाज़ें हैं, मीन्स दो लोग हैं, और वो कौन हैं? विच लाइन्स इंडिकेट दिस? किस लाइन से हमें ये बात मालूम होती है? आंसर्स, देयर आर टू वॉइसेस इन दिस पोएम. इस पोएम में दो आवाज़ें हैं, दोज ऑफ द रेन एंड द पोएट. एक तो बारिश की आवाज़ है, दूसरी पोएट की आवाज़ है. और लाइन ये है, एंड हु आर्ट दाउ सेड आई टू द सॉफ्ट फॉलिंग शॉवर. इस बात से हमें इंडिकेशन मिलता है कि इसमें दो आवाज़ हैं, एक रेन की और एक पोएट की. क्वेश्चन नंबर 2. व्हाट डज द फ्रेज स्ट्रेंज टू टेल मीन? जो ये फ्रेज है स्ट्रेंज टू टेल, यानी बताना मुझे बहुत अजीब लगा, इसका क्या मतलब है? इट मीन्स दैट इट इज़ स्ट्रेंज. इसका मतलब ये है कि जो उन्हें बहुत अजीब लगा पोएट को, वही बात ये थी दैट रेन गेव द पोएट एन आंसर, कि बारिश जो है वो पोएट को एक जवाब देती है, एक रेस्पॉन्स देती है. इट इज़ एन एग्जाम्पल ऑफ पर्सनिफिकेशन. ये पर्सनिफिकेशन जो फिगर ऑफ स्पीच है उसका एक एग्जाम्पल है. क्वेश्चन नंबर 3. whom डज द पोएट एड्रेस? पोएट किसको एड्रेस करता है? वाई इज ही सरप्राइज्ड? उसे आश्चर्य क्यों होता है? द पोएट फील्स फैसिनेटेड एज ही वॉचेस द शॉवर्स ऑफ द रेन. पोएट को बहुत अच्छा महसूस होता है जब वो बारिश की रेन जो होती है, उसके शावर्स जो नीचे बूंदें आ रही होती हैं, जब उसको देखता है. सडनली ही पुट्स अ क्वेश्चंस, और अचानक वो एक क्वेश्चन उसके सामने रखता है बारिश के सामने. हु आर यू? आप कौन हैं? व्हेन द रेन आंसर्स बैक, और जब पलटकर बारिश जो है वो जवाब देती है, रिस्पॉन्स देती है पोएट को, ही इज सरप्राइज्ड, तो उसे बहुत आश्चर्य होता है. इन विच मूड इज़ द पोएट? पोएट का मूड कैसा है जब वो पोएम लिख रहा है? द पोएट इज़ इन अ वेरी हैप्पी क्यूरियस मूड. पोएट जो बहुत खुश है और उसका क्यूरियस है, यानी वो उत्सुकता उसके अंदर है कुछ जानने की. ही रिविटलाइजेस एवरीथिंग एंड टचेज हिज हार्ट. बारिश जो है, बारिश में वो चाहता है कि हर चीज़ जो है फिर से जो है लाइफ से भर जाए, जोश से भर जाए. एंड टचेज हिज हार्ट, और उसके दिल को छू ले. नेक्स्ट, व्हाट डज द रेन टेल द पोएट? बारिश पोएट को क्या बताती है? द रेन टेल्स द पोएट, बारिश पोएट को बताती है दैट इट इज़ द पोएम ऑफ अर्थ, कि वो इस पृथ्वी की, इस ज़मीन की एक कविता है, एक गज़ल है. इट राइजेस एटर्नली, ये हमेशा उठती है, हमेशा की तरह, अनटच्ड बाय द ह्यूमन हैंड्स. और जब ये ऊपर से बरसती है तो ह्यूमन हैंड्स इसको छू नहीं सकते, इसे टच नहीं कर सकते. आउट ऑफ द लैंड, ये पूरी धरती पर एंड द सी, और पूरे समंदर पर एक तरह से गिरती है. हाउ डज रेन डिसेंट? बारिश कैसे नीचे आती है? एंड विद वॉट इफेक्ट, और इसका क्या इफेक्ट होता है? द रेन डिसेंट ऑन ड्रॉट्स. बारिश जब नीचे आती है तो जो सूखी पड़ी हुई ज़मीन होती है, टिनी पार्टिकल्स, छोटे छोटे धूल के कण होते हैं, एंड डस्ट, जो गंदगी होती है, मिट्टी होती है इस पृथ्वी पर, ऑफ द अर्थ, उस पर ये नीचे उतर कर आती है. इट प्रोवाइड्स लाइफ, ये सबको एक नया जीवन देती है. टू ऑल ऑन विच इट फॉल्स, उन सब चीज़ों को नया जीवन देती है जिन पर ये गिरती या बरसती है. वॉट विल हैपन इफ़ देयर इज़ नो रेन? क्या घटना घटित होगी अगर कोई बारिश ना हो? इट इज़ रेन, ये बारिश ही होती है विच गिव्स न्यू लाइफ टू द अर्थ, जो ज़मीन को एक नई जिंदगी देती है. विदाउट रेन, बारिश के बिना, द अर्थ विल लुक डल. अगर बारिश ना हो तो ये हमारी जो ज़मीन है, पृथ्वी है, बिल्कुल डल दिखेगी, बैरन, बिल्कुल बंजर दिखेगी, एंड ड्राई, और बिल्कुल सूखी हुई दिखेगी. ऑल सीड्स लाइंग हिडन, जो बीज पड़े हुए होते हैं, इस मिट्टी में छुपे हुए होते हैं, इस अर्थ के अंदर, विल नॉट स्प्राइट, वो बाहर नहीं आ पाएंगे अगर बारिश ना हो. इन वॉट सेंस डज द रेन बिकम द वॉइस ऑफ द अर्थ? किस सेंस में, किस भाव में जो बारिश होती है वो अर्थ की आवाज़ बन जाती है, यानी ज़मीन की एक आवाज़ कैसे बन जाती है? आंसर, व्हेन रेन फॉल्स, जब बारिश नीचे की तरफ आती है, द अर्थ सीम्स, तो ये ज़मीन को देखकर ऐसा लगता है, टू फाइंड इट्स एक्सप्रेशन, कि इसको मिल गया हो अपनी चीज़ जो उसके अंदर था, अपनी जो चीज़ें, जो भावनाएं, जो फीलिंग्स थी, उसको बताने का. इन इट्स फ्रेशनेस एंड कूलनेस, अपनी फ्रेशनेस को, अपनी कूलनेस को
बताने का। द अर्थ सीम्स टू सिंग, और ऐसा लगता है जो अर्थ होती है वो गाना गाने लगती है जब बारिश ज़मीन पर आती है, बिल्कुल फ्रेश हो जाती है।